हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑल ऑन माय फेसबुक पेज डॉक्टर अंजलि's होम्योपैथी। आज मैं आपके साथ कफ की कुछ मेडिसिन के बारे में डिस्कस करूंगी। अगर हमारी बॉडी के अंदर कोई फॉरेन पार्टिकल आ जाता है या म्यूकस इकट्ठा हो जाता है तो बॉडी उसको निकालने की कोशिश करती है, तो जिससे हमें कफ आती है। कफ एलर्जिक भी हो सकती है और इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है, और ये सूखी खांसी भी हो सकती है और बलगम वाली खांसी भी हो सकती है। अगर आपकी खांसी 3 हफ्तों से ज़्यादा की है और साथ में आपको म्यूकस में ब्लड आ रहा है और साथ में आपको वीकनेस फील हो रही है या आपका वेट कम हो रहा है, तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि ये टीबी के लक्षण भी हो सकते हैं। होम्योपैथी में कौन सी मेडिसिन हैं जो आपकी हेल्प कर सकती हैं, तो इसमें हम सबसे पहले सूखी खांसी के लिए मेडिसिन के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मेडिसिन आ जाती है एक्कोनाइट। एक्कोनाइट मेडिसिन को आपको तब यूज़ करना है अगर आपकी खांसी बहुत पुरानी नहीं है, अभी 2 दिन के बीच में ही आपको खांसी हुई है। अभी जैसे आपको अचानक आप हवा में गए, आपको एक्सपोजर हो गया जिसकी वजह से आपको खांसी आने लग गई, तो ये मेडिसिन एक्कोनाइट अगर आप ले लेंगे तो खांसी आपकी वहीं पर ही ठीक हो जाएगी और प्रॉब्लम आपकी आगे नहीं बढ़ती है। तो इस मेडिसिन को आपको 200 पावर में दिन में 3 बार लेना चाहिए, और बच्चों को अगर आपने देना है तो इसको 30 पावर में दिन में 3 बार लेना चाहिए। मीन्स कफ शुरू होने के जितनी जल्दी में आप ये मेडिसिन ले लेते हैं तो ये मेडिसिन आपको उतना ही अच्छा फिर इफ़ेक्ट देती है। फिर सूखी खांसी के लिए मेडिसिन आ जाती है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया मेडिसिन में गले में भी ड्राइनेस फील होती है, खराश फील होती है, पेशेंट को बहुत खांसी आती है, उसके बाद रस्ट कलर का स्पूटम निकलता है, बलगम निकलती है और उसमें ब्लड होता है। पेशेंट को जब खांसी आती है तो उसकी चेस्ट में और उसके सिर में उसको बहुत दर्द महसूस होता है, और पेशेंट जब खांसी करता है तो उसको अपनी चेस्ट को और सिर को होल्ड करके रखना पड़ता है, क्योंकि जिस तरह से खांसी आती है और बॉडी हिलती है तो फिर उसकी चेस्ट में और सिर में दर्द होता है। ज़रा सी मूवमेंट करने पर भी खांसी बढ़ जाती है। खाना खाने के बाद, पानी पीने के बाद भी खांसी बढ़ जाए तो इसमें ब्रायोनिया मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। फिर मेडिसिन आ जाती है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा में प्रोक्सिजम्स की फॉर्म में खांसी आती है, मीन्स खांसी का दौरा पड़ता है, जिसमें पेशेंट को इतनी तेज़ खांसी आती है कि वो उसका सांस फूलने लग जाता है, उसकी बॉडी में दर्द होगा, आँखों में पानी आ जाएगा, कुछ टाइम फिर खांसी के बाद रिलीफ होगा, फिर खांसी का दोबारा दौरा आ जाएगा। ये बच्चों में भी बहुत कॉमनली देखी जाती है। तो गले में इस तरह से महसूस होता है कि जैसे गले में कुछ पंख है या कुछ इस तरह की चीज़ है जो हिल रही है, जिससे कि कफ जो एक्साइट होती है। तो इसमें आपको ड्रोसेरा 200 बड़ों में और 30 बच्चों में बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। फिर एक मेडिसिन आ जाती है रूमेक्स 30। रूमेक्स 30 मेडिसिन हमने तब यूज़ करनी है जब हमारे जो चेस्ट में बोन होती है, 2 कॉलर बोन्स के बीच में, यहाँ पर पेशेंट को खराश महसूस हो और जिसकी वजह से पेशेंट को खांसी आ जाए, उसमें रूमेक्स बहुत अच्छा वर्क करती है। तो ये मेडिसिन को आपको वहाँ यूज़ करना चाहिए। फिर मेडिसिन आ जाती है हायोसाइमस 30। ये पेशेंट में जो खांसी है वो रात को ज़्यादा बढ़ती है। जब पेशेंट सोने लगता है तो उसकी खांसी बढ़ जाती है और फिर उसको उठकर बैठना पड़ता है। तो इसमें हायोसाइमस 30 दिन में 3 बार लेने से बहुत अच्छा इफेक्ट मिलता है। स्पॉन्जिया 30 मेडिसिन हमने वहाँ यूज़ करनी है जब आपको साथ में आवाज़ भी बैठ जाए, सूखी खांसी आती है, सारे रेस्पिरेटरी पैसेजेस में बहुत ड्राइनेस फील होती है और खांसी करते वक्त घर घर की आवाज़ आती है, जैसे कि जब हम लकड़ी काटने पर आवाज़ आती है उस तरह की आवाज़ चेस्ट से आती है, तो उसमें हमें स्पॉन्जिया मेडिसिन देनी चाहिए। स्पॉन्जिया मेडिसिन में जो कफ है वो हंसने से, बोलने से बढ़ती है और गर्म पानी पीने से उसको रिलीफ मिलता है, तो वहाँ पे आपको स्पॉन्जिया मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। ये ड्राई कफ के लिए मेडिसिन हैं, और इनके साथ ही आपको एक कफ सिरप अल्फ़ा कॉफ यूज़ करना चाहिए। इसका 1-1 चम्मच आपको दिन में 3 बार लेना चाहिए, तो आपकी जो कफ है वो 3-4 दिनों में ही आपको बहुत रिलीफ महसूस होने लग जाएगा। फिर अब हम बात कर लेते हैं
जो रेशे वाली खांसी है, बलगम वाली खांसी है, उसके बारे में बात करते हैं कि उसकी कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो आपकी हेल्प कर सकती हैं। इसमें सबसे पहले मेडिसिन आ जाती है एंटमटार्ट। एंटमटार्ट मेडिसिन में आपकी चेस्ट में ऐसे लगता है कि बहुत रेशा भरा पड़ा है। अगर जब बच्चा सोता भी है तो उसको उसके गले से, उसकी छाती से आवाज़ें आती हैं कि जैसे बहुत रेशा है, लेकिन कुछ भी रेशा निकलता नहीं है कफ करने से। और इस केस में आपको एंटमटार्ट मेडिसिन बहुत हेल्प करती है, जिसमें कि रेशा बहुत हो छाती में लेकिन निकले ना खांसी करने पर, तो उसमें एंटमटार्ट मेडिसिन देनी चाहिए। इसको आपको बड़ों में 200 पावर में और बच्चों को आपको 30 पावर में दिन में 3 बार देना चाहिए। इपिकैक मेडिसिन भी एंटमटार्ट की तरह ही है, जिसमें छाती में बहुत रेशा होता है और निकलता नहीं है। साथ में पेशेंट को सांस भी मुश्किल से आता है, मीन्स साथ में उसको सांस लेने में भी मुश्किल आ रही है, तो इसमें हमें इपिकैक मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। इसका एक सिम्टम होता है कि पेशेंट को खांसी करते करते वॉमिटिंग भी आ जाती है, तो इसमें इपिकैक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। अस्थमा के पेशेंट्स को भी अगर हम इपिकैक मेडिसिन देते हैं तो उनमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। फिर एक मेडिसिन आ जाती है काली सल्फ। काली सल्फ 30 पावर में बच्चों के केस में भी और बड़ों में भी बहुत अच्छा वर्क करती है। इसमें येलो कलर का रेशा निकलता है, तो काली सल्फ मेडिसिन भी जो वेट कफ है उसमें बहुत अच्छा वर्क करती है। फिर एक मेडिसिन आ जाती है कालीबाइक्रोम। इसमें पेशेंट को खांसी होती है, गले में भी उसको ऐसे लगता है कि जैसे रेशा गिर रहा है, गले में रेशा इकट्ठा हो रहा है, और जब वो उस रेशे को निकालता है तो वो उसकी तारें बन जाती हैं। स्टिकी रेशा हो, बलगम हो, जिसमें तारें बन जाएं, तो इस केस में कालीबाई बहुत अच्छा वर्क करती है। और इसमें जो कलर होता है बलगम का वो येलोइश ग्रीन होता है। तो इस मेडिसिन के अगर आपको सिम्टम मिलते हैं तो आपको 30 पावर में दिन में 3 बार या 4 बार आप दे सकते हैं। ये मेडिसिन हैं जो कि आपको वेट कफ में हेल्प करती हैं। तो इसके अलावा एक हिपरसल्फ मेडिसिन भी है, जिसमें आपको साथ में गले में दर्द भी महसूस हो, और ज़रा सा भी आपका अगर कोई बॉडी पार्ट आपके बेड कवर से बाहर रह गया, एकदम से आपको हवा लग गई और आपको एकदम से खांसी आने लग गई, तो उसमें हिपरसल्फ मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। ये वेट कफ के लिए मेडिसिन हैं, और इनके साथ आप एक सिरप यूज़ कीजिए, कफ सिरप, जस्टिशिया कफ सिरप वेट कफ में बहुत यूज़फुल है। इसको आप गर्म पानी में इसके 2 चम्मच डालकर आप सिप सिप करके इस तरह पीजिए जैसे आप चाय पी रही हैं, तो सारा रेशा आपका जो मेल्ट होके वो बाहर आ जाएगा। तो ये आपको दिन में 3 बार आप कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर कंडीशन। और अगर आप बच्चों को भी देना चाहें तो आप बच्चों को भी 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम बच्चों को आप दे सकते हैं। तो ये मेडिसिन्स आपकी कफ में बहुत हेल्प करेंगी और 4-5 दिनों में ही आपकी कफ पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू वेरी मच।